would disappear, which is very a startling kind of comment that he has made. We've also had David Crystal saying something similar. And after the new UNESCO World Language mapping, where they had categorized in 5 categories of most endangered to languages which are showing endangerment, we find that suddenly, although India, we have been hearing our Indian sociolinguists who said that India has been a land which has been preserving languages and cultures over the years, over the centuries. But suddenly, because of UNESCO survey, we find that India has overtaken the US. US has 192 languages which are endangered, and India has suddenly 196 of them which are facing the threat of being wiped off completely. This being the scenario, I think we begin from there, and we begin by asking our one of our eminent panelists who work on very small languages, Anvita Abbi from JNU, as to what does she think about this kind of prediction. So if you can enlighten us on the predictions part. Thank you, Sudha Narayan. You asked me, I had been working on tribal languages and lesser known languages for last 30, 32 years. And the kind of prediction that comes out from the Western studies of India and Indian languages is not absolutely correct. It is partially correct. There's no doubt that there are languages, especially in Jharkhand, in Chhattisgarh, in most of the central India, some of the parts of Orissa, where the tribals are happy to do mass harakiri as far as the language is concerned. They want to forget their languages. They want to move on to Hindi or to English or whichever is the state language. But it is not true for all the tribals living in the country. And UNESCO Atlas is not absolutely accurate. For some languages, it can be taken into account, yes. For example, they have listed Khasi as one of the endangered language, and we know that Khasi is a very thriving language. There is a university in Shillong which gives PhD degrees in Khasi, and so on and so forth. Similarly, there are other aberrations. As far as this reality is concerned, the fact that the speakers of some of these minority or so-called tribal languages and the marginalized languages feel threatened because the languages have no role to play in the education system. And because the mother tongue teaching has been ignored drastically and very extensively in the country, there has been an infinity complex which has generated among these tribes to forget their languages. Because everybody wants to simulate the other who speak the state language or the others. So I think the only way we can arrest this kind of a loss which is there at not such an alarming rate that has been made out by the Western linguists, but certainly it is there to some extent. It can be arrested by, number one, introducing mother tongue teaching at a very early age, which will give the community a sense of pride and give them some economic benefits, and will also force them and also motivate them to retain the language at home. Professor Uday Narayan Singh said rightly, you know, that when we were learning linguistics as students, we were told that language retention is a norm in India and language loss is an exception. Now you see, while we are still alive, I mean, we are not gone, the table seems like turned upside down and everybody is talking about languages are being lost. But the reason why India was known to retain languages at a very large scale was the reason because our languages were retained at home. And once the languages stop being used at home, they will certainly die. So how we have to ensure that languages are retained at home, and multilingualism is never a challenge to us, because our multilingualism is not a competing multilingualism, it's a complementary multilingualism. We all learn several languages for different functions, and our mother tongue or home language never felt threatened. So I think this kind of a euphoria or some kind of a threat
that is hanging on our head has to be taken with a little pinch of salt, that how big the threat is. Is it as big as it is made out to be? For other countries, yes, perhaps. But for our country, we still have large number of people speaking their language. The real point that you have made is very important, that if the languages are used as primary education languages, then they have chances of surviving. And I think at this point of time, we would like to find out, why is it the case that over about 20 years, 25 years, if you look at the NCERT survey, there was a point of time when about 73, 74 languages were used, you know, in the school system. And today, if you see, there were not more than 33 languages are used in the school system. Yeah. There was a point of time when we had a survey from McConnell Mahapatra in 1989, which said that out of 94 languages, big ones that they surveyed, 50 were literary productivity were very good. But right now, getting 50 languages where good publication happens is very difficult to imagine, because even those which are in the constitution, number of books being published every year is very, very small. And the market kind of decides which languages will stay, which languages will go. So that's being the problem. I think, Alok, do you think in the education scenario, these languages have better chance now? Or do you think slowly they are really losing ground? What's your feeling? Because you've been teaching in various places and you've been watching languages, since you're a specialist of language and literature, do you think this is happening? Or do you think, no, there is a chance of revival of many of those languages? Survival. Survival. Can I speak from there? Yeah, sure. Okay. I feel more comfortable okay. Standing up. Okay. On this very distinguished panel of linguists, I am a non-linguist, right? This difference will become apparent to you very quickly, but I thought I should foreground it. There is a certain elegiac mode of thinking about language. You know, the shokgan, languages are dying, and you know, and we must do something to preserve them, and so on. And let me not mock this, because this is obviously, there is substance to this perception of danger. The way I understand this perception is via, in fact, something that I'm very fond of from Orwell that happens, where in his essay called A Hanging, he talks about the man who is about to be hanged and reflects on the horror of the hanging by saying, one man less, one world less. All right, now when we're talking about language, it is, in fact, one language dead, many cultures dead. So that the anxiety that in fact underlies the deliberations this morning is in fact a very real anxiety, and I share it to some extent. But however, possibly for the purposes of in fact setting up some kind of dynamic of conversation, otherwise we would all be on the same side and bemoaning the disappearance of cultures and talking about what we can do to reverse that, let me sound a counter note. All right. There is a certain difficulty in thinking about language as a living thing. This is something anybody who uses language knows, that language lives. Language lives, languages grow, languages change. Right? Things happen with language. However, in thinking about language, we tend to slip into thinking of language as something dead. And the greatest proof thereof, of course, is that beloved tool of the pedant, like myself, the dictionary, which seeks to freeze language. So that the business of people like us, mainly a little bit me also, is to try and bind language into rules, grammars, dictionaries, even when we know in our own minds that in fact language is living and will elude us and escape us. However, our own compulsion is, so to speak, to use Wordsworth's line, we murder to dissect. Our dissection is necessarily enabled by a prior act of murdering.
ironically, this livingness of language is then something that we become conscious of mainly in the context of dying. Languages die, and that reminds us that languages live. Fair enough. It is not surprising, because all that is living dies. And indeed, as the distinction that is made is that we must guard against the natural death of languages, that some languages die a natural death. And I would like to introduce a distinction between a natural death and an unnatural death. And any civilized society must seek to protect against unnatural death. Unnatural death in the context of language would mean context of power, context of assertion, context in which certain languages are deliberately sought to be obliterated. Okay? That is something that any civilized society must raise its voice against. However, having said that we must seek to prevent unnatural death, we have to recognize that there are, so to speak, certain deaths that are natural, or at least quasi-natural, historical. That there are three people left who are speaking a language. You can't make them live forever. There are 13 kids who are growing up in some place, and you can't force them to use a language when they want to escape from that language. To force that burden upon them, that they are the repositories of a culture which we want them to preserve, is to put a burden on them that they will very rightly refuse. Therefore, what I'm saying is that certain forms of natural dying will happen, and what we should do, must do, can do with the help of learned people like this, is to actually create a proper archive of that which was once living. That is profoundly important, because when a language dies, as we must recognize, whole cultures die with the language. Therefore, that which is of value there must be preserved, and an archive must be created in the finest possible way, as has indeed been done by the panelists, or some of the panelists today. All right? So, however, to come back to an earlier assertion I made, even as we say all that is living dies, all right, it is important to remember that all that is living lives. It is important to remember that language lives. And to assert, particularly in a gathering like this, that languages are also existent in the modes of survival, resistance, subversion, that the relationship between power and language is not a predictable relationship. It cannot be that a language can be obliterated because someone seeks to obliterate a language. Sri Lanka is not very far away. The attempt to erase Tamil has produced exactly the opposite result. Language becomes the axis of resistance. And there are situations around the world where when you seek to obliterate a language, language becomes the repository of the spirit of the people. Therefore, I think it is important to remember and insist on the livingness of language, and indeed to recognize in ordinary, everyday usage of language what is living. To recognize it, to name it. Thus, I would say that while it is our task to be respectful of the dead and the dying, and to seek to preserve with due respect and care and sensitivity that which was once living, it is at least as important for us to become connoisseurs of the living, of what is living in a language. And what I am proposing here, to put it very simply, is a distinction between, so to speak, the linguist's approach to language and the poet's approach to language. Because the poet is listening out for what is living in ordinary, everyday usage. You know, and I will close with just one final example. One language which is always a dying.
For the last 100 years at least, we have been hearing that Urdu is dying. All right? Aashiq ka janaza hai, zara dhoom se nikle. To ye aashiq ka janaza to zamane se nikal raha hai. Hai na? But everybody knows that Urdu is not dying. Urdu is alive and well, and all you have to do is that if you had announced that this session was about Urdu, there would not have been room to sit. The very name of Urdu carries a kind of magic, and it illustrates that this whole issue of languages dying and not dying, dying and living, dying in one way, living somewhere else in some other modified forms, is much more complex than our theories allow much of the time. Thank you very much. आलोक, एक समस्या है, आप आइए यहाँ, आ जाइए. एक समस्या ये भी है कि जैसे कि आपने बोला कि रिवाइवल सर्वाइवल की स्टोरी आपने सुनाई, तो एक समस्या ये भी है कि जो भाषाएं हैं, बहुत सारी ऐसी भाषाएं हैं, खासतौर से ऑस्ट्रेलियन लैंग्वेज सर्वे में ये दिखा गया कि उनके जो बड़े बूढ़े हैं वो तो उन भाषाओं को बोल लेते हैं, लिख लेते हैं, पढ़ लेते हैं और उसमें अच्छी सारी चर्चा कर लेते हैं, लेकिन जो यंगर जनरेशन है, जो नए प्रजन्म के लोग हैं, वो उस भाषा से धीरे धीरे शिफ्ट होके जो लैंग्वेज ऑफ पावर है उस अंचल में, उस जगह में, जो जिस लैंग्वेज से आपको नौकरी मिल सकती है, जिसको पढ़ाने से आपको बहुत कुछ मिल सकता है, हासिल हो सकता है, उसमें धीरे धीरे वो शिफ्ट हो रहे हैं और अपनी जो जितनी जगहों में भाषा को बोल सकते हैं उसमें से बहुत कम सिमट कर, बहुत कम ऐसी जगह रह गई हैं जिसमें कि अपनी भाषा, अपनी मातृभाषा को वो बोलना चाहते हैं. तो अब इस सिचुएशन को आप क्या कहेंगे, ये नेचुरल डेथ है कि अननेचुरल डेथ है कि क्वाजी नेचुरल डेथ है? देखिए, एक तो परिभाषा वाला सवाल तो दूसरा है ना कि उसको हम क्या कहें. हाँ, लेकिन है ना, लेकिन जो परिस्थिति है उसके बारे में जरूर सोच सकते हैं. ये कुछ साल पहले हम लोगों ने एक कॉन्फ्रेंस की थी, करवाई थी, भाषा न समझी जाने वाली भाषाएं. ठीक है, उसमें बहुत अच्छे अच्छे सुलझे समझे लोग थे और वहाँ वो जो लोग ये प्रयास, इस प्रयास के बारे में बता रहे थे कि कैसे आदिवासी जनजातियों की भाषाएं जो हैं वो लुप्त हो रही हैं और इसलिए वहाँ पे ये ज़रूरी है कि उनको जो है प्राथमिक शिक्षा वो उनकी मातृभाषा में दी जाए. मज़े की बात यह है कि हम और हमारे जैसे शहराती लोग तो जाके उनसे कहते हैं कि अपनी अपनी मातृभाषा में सीखो, प्राथमिक शिक्षा ग्रहण करो, लेकिन वहां से आवाजें उठती थी कि मुझे हिंदी सिखाओ, क्योंकि वहां पे उस संदर्भ में हिंदी सत्ता की भाषा थी, है ना. तो इसलिए ये जो या तो आप बात, अगर आप परिवर्तन की बात कर रहे हैं, आप इस प्रक्रिया को किसी तरह से रोकने की बात करना चाहते हैं, तो फिर आप बात भाषा पे नहीं रुकती है, फिर तो क्रांति की बात कीजिए कि विकास की आपकी जो पद्धति है उससे ये बातें निकल रही हैं. बिल्कुल, है ना. इसलिए या तो विकास की पद्धति बदलिए या फिर इसको स्वीकार कर लीजिए कि ये तो होगा, इसमें इसके अंदर से हम क्या चीज निकाल सकते हैं. तो एक बात अश्विनी जी से मैं पूछना चाहूंगा, क्योंकि आप झारखंड के ऊपर आपने बहुत काम किया है. एक तो जो हमारे नए प्रदेश बने हैं उसके पीछे एक सोच ये भी थी कि इनकी भाषाएं निग्लेक्टेड हो रही हैं, इनकी भाषाओं में प्राथमिक शिक्षा नहीं दी जा रही है और इनको प्रोटेक्शन, संरक्षण की आवश्यकता है, बढ़ावे की आवश्यकता है. लेकिन अब आप जो स्थिति देख रहे हैं झारखंड बनने के इतने सालों बाद, क्या आपको लग रहा है कि भाषाओं की जो प्रशिक्षण के बारे में लोगों ने सोचा था उस समय, संरक्षण के बारे में सोचा था, उसमें कुछ बढ़ावा दिया गया कि नहीं, या उसमें भी अभी कुछ और भी सोच में बदल आ गई है झारखंड में? मैं एक कहानी से अपनी बात शुरू करूंगा. हमारे झारखंड में बहुत सारे आदिवासी समुदाय हैं, 32 आदिवासी समुदाय हैं, जिसमें 9 प्रिमिटिव ट्राइब्स माने जाते हैं. उनमें से मुंडा ग्रुप सबसे बड़ा है जी. तो मुंडा आदिवासियों की परंपरा में एक पुरखा कहानी है. हम लोग बहुत ही सावधानी पूर्वक लोक और फोक को हम लोग इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं. हम लोग उसकी जगह कह रहे हैं ये हमारे एंसेस्टर्स की कहानियाँ हैं, पुरखा कहानियाँ हैं. तो एक पुरखा कहानी है कि एक जंगल में एक भैंसा और भैंस दंपति जो है वो चर रहे थे
तो उसी समय उनको एक बच्चे की रोने की आवाज़ सुनाई, तो उन्होंने बच्चे को ढूंढना शुरू किया और रुलाई की आवाज़ को। तो ढूंढते ढूंढते जब वो गए तो देखा कि एक नवजात बच्ची है वो जंगल में वो रो रही है जी। और उस वो बच्ची एक नॉन ट्राइबल फैमिली की थी जो उसको जंगल में छोड़ के गए क्योंकि वो लड़की थी। तो भैंस और भैंसा दोनों ने ये निश्चय किया कि इसको घर ले चलते हैं और पालते हैं। तो वो दोनों उस बच्ची को घर लेके आए और उसको पाला पोसा। लड़की जवान हुई, बहुत सुंदर थी, सोने जैसी उसकी काया थी। तो उसकी ख्याति, उसके सुंदरता की ख्याति धीरे धीरे जंगल में जो शिकारी आते हैं उन लोगों ने कभी देखा उसको, वो लड़की बहुत कम निकलती थी तो देखा, लेकिन देखते देखते तो इस तरीके से नगरों तक उसकी कहानियाँ, उसकी सुंदरता की कहानियाँ पहुँची। तो जो राजा था वो बहुत ये हुआ कि इतनी सुंदर चीज़ हमारे जंगल में और हमको पता नहीं है। तो वो जंगल में आया उस लड़की को मिलने। तो जब उसने लड़की को देखा तो उस पर मोहित हो गया और उसने कहा कि मैं तुमको अपनी रानी बनाऊंगा। तो उसने कहा कि नहीं, मुझे जंगल में ही रहना है, मैं यहीं रहूंगी, और अगर कुछ भी बात है, तुम्हारा जो ऑफर है, मेरे माता पिता आएंगे, भैंस भैंसा, उनसे मैं पूछने के बाद ही कुछ बोलूंगी। तो वो तो राजा ऐसा सुनने के लिए आदि नहीं था, वो उसने उसको अपहरण करना चाहा। ठीक उसी वक्त में भैंस और भैंसा आ गए। तो इसके पहले भी लड़की को अपहरण की कोशिश हुई थी शिकारियों के द्वारा, लेकिन हर बार भैंसे और भैंस दंपति ने उसका बचाव किया। उसके बल के आगे किसी शिकारी की चलती नहीं थी, तो वो लोग भाग जाते थे। तो राजा जब ले जाने की कोशिश करने लगा, उसी समय भैंस भैंसा आ गए। तो राजा ने लड़की को बंदी बना लिया, अंदर से दरवाजा बंद कर लिया और लड़की को बांध दिया पूरी तरीके से। भैंस भैंसे ने दरवाजा खटखटाया, बोला बेटी दरवाजा खोलो। तो वो रोते हुए सौ माने गीत गाती है, हाँ, और वो बोलती है कि मैं कैसे खोलूं दरवाजा, मैं तो अंदर में बंधक बनी हुई हूँ। तो भैंस भैंसे ने दरवाजे को तोड़ना शुरू किया और वो दरवाजा बहुत मजबूत था, वो नहीं तोड़ सके और अंततः तोड़ते तोड़ते मर गए। मरने के बाद राजा उसको बलात् अपहरण करके ले गया और उसने अपनी रानी बनाई। ये एक मुंडा कथा है, मुंडा आदिवासी की कथा है। अब आप जरा यहाँ जो मेटाफर है उसको गौर, जंगल में एक दंपति है जो एक बच्ची को पालते हैं, जो जब विकसित होती है तो वो सोने जैसी काया है उसकी, वो नेचुरल रिसोर्स है। लूटने जो आते हैं वो कौन है, आप उसको देखिए। तो अगर आप इस पुरखा कहानी का पुनर्पाठ करेंगे तो जो आप बोल रहे हैं कि जो झारखंड आज वहाँ क्या हो रहा है, जो आपने बात कही आलोक जी ने कि जो नेचुरल डाइंग है, नेचुरल है नहीं। मैं जैसे बोल रहा हूँ, इस सेशन का जो टाइटल है वैनिशिंग कल्चर, वैनिशिंग कुछ नहीं है, गायब नहीं है कुछ भी। हम मार रहे हैं, हम हत्या कर रहे हैं उनकी, जेनोसाइड, कल्चरल जेनोसाइड चल रहा है जो इनविजिबल है। तो हम उसके लिए टर्म लाते हैं वैनिशिंग, एंडेंजर्ड। हम नहीं कहते हैं कि उस पर हमला हो रहा है, उसको मारा जा रहा है, तो ये युद्ध रुकना चाहिए, ये एक तरफा युद्ध रुकना चाहिए, चाहे वो सत्ता के द्वारा हो रहा हो, मल्टीनेशनल्स के द्वारा हो रहा हो, जो पावर सेंटर्स हैं हमारे वो जो कर रहे हैं, हम उस पर सीधे बात नहीं करते हैं। हम बहुत ही क्या बोलेंगे, दया भाव से बात करते, दे आर वैनिशिंग, वो गायब हो रहे हैं, ओ बहुत तकलीफ हो रही है। वहाँ क्वेश्चन कोई नहीं कर रहा है जो उनको खत्म कर रहे हैं। तो इसलिए सत्ता जो भी आई, झारखंड आंदोलन जो था, वो झारखंड आंदोलन के पीछे किसी पावर को पालेना नहीं था। जो हमारे पुरखे लड़े वहाँ पे, जो हमारे लड़ाकों ने जान दिया और आज भी जो वहाँ पे गोलियों का शिकार हो रहे हैं, वो मारे जा रहे हैं हर रूप में, वो इसलिए नहीं झारखंड चाहते थे कि एक ऐसा झारखंड हो जिसमें झारखंड का कुछ नहीं हो। तो अभी जो आपको, अब छत्तीसगढ़ ने कोई लड़ाई नहीं लड़ी, लेकिन वो बन गया, बन गया। हाँ, उत्तराखंड में हम लोग जाके देखते हैं कि अब ये 2000 के दशक में वहाँ शुरू हुआ, वो बन गया सबसे पुरानी लड़ाई झारखंड, उसको अपने बाद में दिया। उसके बाद तेलंगाना की आवाज़ है, उसको अभी भी आप टाल रहे हैं। तो निश्चित तौर पे उसके पीछे हमारी एक मानसिकता कि जो हमारा कल्चरल जेनोसाइड है। हम भी इस देश के नागरिक हैं। एक हिस्टोरिकल प्रसंग है कि जब देश आज़ाद हुआ, संविधान बन रहा था, तो उस समय झारखंड आंदोलन बहुत तेज पे था
और उसको लीड कर रहे थे जयपाल सिंह मुंडा। तो जयपाल सिंह मुंडा जो हमारे देश के पहले हॉकी कैप्टन थे और जिनके नेतृत्व में गोल्ड जीता था भारत ने, तो जयपाल सिंह मुंडा लीडर लीड कर रहे थे। तो उस समय बड़ा जद्दोजहद चल रहा था, कश्मीर का प्रॉब्लम था, हैदराबाद का प्रॉब्लम था, हाँ ये सारी को लेकर। तो एक मीटिंग हुई जो इंडियन इतिहास में कहीं दर्ज नहीं है, आपको आश्चर्य होगा। वो यहाँ दिल्ली में मीटिंग हुई थी, उसमें 5 आदिवासी आए थे जिसमें नेतृत्वकर्ता जयपाल सिंह मुंडा थे, और उन्होंने और उसमें एक्सपर्ट के तौर बैरियर एल्विन भी उस मीटिंग में शामिल थे। तो उसमें नेहरू का साफ बोलना था कि हम आदिवासियों के बिना भारत की कल्पना नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम उनको अलग से कुछ नहीं देंगे। तो पटेल ने कहा कि हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, ये सबसे ट्रू वॉरियर हैं, सबसे पहले इन्होंने कॉलोनियल लोगों के खिलाफ लड़ाई शुरू की, ये हमसे ज़्यादा ट्रू वॉरियर हैं, ये उनका कोट था। बैरियर एल्विन ने कहा कि देखो ये अलग होने के लिए नहीं बोल रहे हैं, जैसे घर में होता है कि बच्चे जवान होते हैं तो उनको आप अलग से कमरा देते हैं, है ना, तो वो अलग नहीं हो रहे हैं आपसे, तो आप इनको समझिए। 3 राउंड में वो मीटिंग चली, कोई नतीजा नहीं निकला। फाइनली ये हुआ कि आप उससे लौट के एक राफेल होरो जो उस टीम में थे संथाल लीडर, उन्होंने लिखा कि हम गए थे आज़ादी के जश्न में शामिल होने के लिए, कि हम भी और लोगों की तरह हमको भी नए कपड़े मिलेंगे, मिठाइयाँ मिलेंगी, आज़ादी का उपभोग करेंगे, लेकिन हम लोगों को तो ट्रेड यूनियन की मांग पत्र की तरह देखा गया। ये उनका रिटन वर्ड है जी, कि हमको एक मांग पत्र के रूप में देखा गया। और तब जयपाल सिंह मुंडा ने कहा था, झंडा तुम्हारा, सीमाएं तुम्हारी, संविधान तुम्हारा, हमारा क्या है इसमें, जो हम लोग इक्वली जिसको हम लोग शेयर करेंगे इस देश में। तो ये इतिहास है हमारे देश में कि आज भी हम आदिवासी को आदिवासी नहीं कहते, ट्राइबल बोलते हैं, जनजातीय बोलते हैं, क्यों, हम उनको उनकी पहचान के साथ एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहते। तो झारखंड में लैंग्वेज का क्वेश्चन, कल्चर का क्वेश्चन पूरे देश में और पूरी दुनिया में, जो दुनिया के पहले नागरिक हैं उनके साथ आप क्या कर रहे हैं, जैसे मैं एक बहुत सारे मिथ गढ़े इसके साथ में, उन्होंने क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं ये तो एक बात का विषय है, लेकिन क्या किया आपने नहीं कर उनको बिल्कुल खत्म करने के लिए किया। जैसे आपने एक शब्द सुना होगा टिम्बक्टू, ये कहाँ है, कहाँ है टिम्बक्टू? मैंने बहुत पहले इब्ने सफी बीए के जासूसी नॉवेल में पढ़ा था टिम्बक्टू, वहाँ उसके जासूस लोग जाके बहुत हैरतअंगेज कारनामे किया करते थे। कुछ दिन पहले मुझे पता चला कि ये टिम्बक्टू सहारा रेगिस्तान और अफ्रीका के बॉर्डर पे है, और ये एक ऐसा सेंटर था आदिवासियों का जो दास ट्रेड के लिए वो सेंटर था, और वो डेवलप हुआ था। आप यकीन नहीं करेंगे कि 16वीं शताब्दी तक वहाँ 150 इंस्टीट्यूशन थे, 150, 25,000 स्कॉलर एक साथ स्टडी करते थे वहाँ। नालंदा में सिर्फ 10,000 लोग करते थे, लेकिन ईस्ट और वेस्ट में नालंदा है, एथेंस है, टिम्बक्टू कहाँ है? टिम्बक्टू कहाँ है, क्यों आप टिम्बक्टू के बारे में नहीं जानते, हमको टिम्बक्टू के बारे में क्यों नहीं बताया जाता है? उस 50,000 की आबादी है आज की तारीख में उस टिम्बक्टू शहर की, 54,000 की, वहाँ 60 मैन्यूस्क्रिप्ट के म्यूजियम हैं, 7,00,000 पांडुलिपियाँ हैं, आप इमेजिन कीजिए। अगर वो पढ़ी जाएंगी तो फिर आपके इस ब्लेम का क्या होगा कि आदिवासी लिटरेचर नहीं है। नहीं, अभी भी जैसे अरुणाचल में 28 कम्युनिटीज हैं, उनमें मोनपा वाले बोलते हैं कि 600 साल पुराने उनके इतने सारे मैनुस्क्रिप्ट्स हैं, अभी तो भी पढ़े नहीं गए हैं। ये असल में हमको ये समझने की जरूरत है कि आप जानते हैं नेतरहाट, जहाँ से सुषमा आई है कल, जिसने कविता पढ़ी आपको, वो बहुत नेचुरल ब्यूटी है, बहुत सीनिक है, वहाँ सनराइज और सनसेट देखने जाते हैं लोग। पूरा झारखंड बहुत नेचुरली बहुत रिच है, आप सबको जानते हैं, लेकिन झारखंड में कौन रहते हैं उसको नहीं जानते। आप शिबू सोरेन को जानते हैं, आप मधु कोड़ा को जानते हैं, पर उनको नहीं, आप सुषमा असुर को नहीं जानते। तो आपको जिनको जानना है उनको आप जरूर जानते हैं। झारखंड में लोहा है, बॉक्साइट है, कोयला है, ये आप बहुत पहले से जान रहे हैं। नहीं, इसका मतलब ये हुआ कि जो आपका कहना है कि ये एक तो हाँ, ये मैं लास्ट पॉइंट आ रहा हूँ जो आपकी बात है,
तो हमारा कहना है कि हमारा जिसमें इंटरेस्ट है हम उन सारी चीज़ों को जानते हैं, लेकिन जिनको जानने जिनको ज़्यादा जानना जरूरी है उसको नहीं जानते हैं। जैसे अब झारखंड बना, भारत 13 साल हो गए जी, हम लोग वहाँ फाइट कर रहे हैं। 2011 में झारखंड के सारे आदिवासी देशज कलाकारों साहित्यकारों ने विधानसभा घेर लिया जी, कि हमारी भाषाओं को मान्यता दो, उसमें हमको पढ़ाई की व्यवस्था करो, तो सेकेंड लैंग्वेज के रूप में मान्यता दिया उस घेराव के बाद जी, है ना। लेकिन कुछ किया नहीं, कोई एकेडमी नहीं है, किसी यूनिवर्सिटीज में डिपार्टमेंट नहीं है। रांची में एक है। नहीं नहीं, आपको मैं बता रहा हूँ कि जैसे 1982 में जब कुमार सुरेश सिंह बीसी बने थे और झारखंड मूवमेंट का सेकेंड फेज बहुत तेजी पर था, तब उस समय वो डिपार्टमेंट खुला था। उस डिपार्टमेंट में जो नियुक्ति हुई थी शिक्षकों की, आपको जानकर आश्चर्य होगा, पूरे देश में ऐसा कोई भी नियुक्ति का कहीं कोई प्रोसेस नहीं है कि जिस दिन वो प्रोफेसर छोड़ेगा टीचर डिपार्टमेंट, उसके साथ ही वो पोस्ट खत्म हो जाएगा। किसी यूनिवर्सिटी में है ऐसा नियम? नतीजा क्या है कि आज जो रांची यूनिवर्सिटी का वो सबसे पुराना और भारत का पहला डिपार्टमेंट है, ट्राइबल एंड रीजनल लैंग्वेजेस डिपार्टमेंट, उसमें एक व्यक्ति है सिर्फ, बाकी 8 भाषाओं में कोई नहीं है। जो नए बच्चे हैं वो पढ़ा रहे हैं और उनको नौकरी नहीं मिल रही है, और 9 भाषाओं को सेकेंड लैंग्वेज का स्टेटस देने के बाद जो हिंदुस्तान में पहली घटना है कि किसी देश के किसी भी स्टेट में इतनी सारी भाषाओं को सेकेंड स्टेटस देना लैंग्वेज का। लेकिन कुछ नहीं कर रहे हैं आप, कुछ नहीं कर रहे हैं। और अभी जस्ट ताज़ा विवाद अगर आप अखबारों को पढ़ेंगे, अखबार में आएंगे नहीं चूँकि लोकल हैं सारे अखबार, तो अभी वहाँ एक यंग लेडी जो है मिनिस्टर बनी है यूपीए गवर्नमेंट में, गीता श्री उराव, वो उराव कम्युनिटी से आती है। उसने कहा कि जो प्राइमरी टीचर्स के लिए बहुत परीक्षाएं हुई थी पहले, लेकिन उसको लोग एक्सक्यूट नहीं कर रहे थे, तो उसने अभी एक निर्देश जारी किया कि गैर झारखंडी भाषाओं को छोड़ के जो झारखंडी भाषाएं हैं 11, उन 9 भाषाएं, उन भाषाओं में टीचरों की तुरंत नियुक्ति कर दी जाए। अब सारे अखबारों ने फ्रंट पेज न्यूज़ बनाया, लीड न्यूज़, पूरे राज्य में बवाल, गैर आदिवासी भाषाओं के साथ ऐसा सलूक, कहीं कोई पुतला नहीं जला, कहीं कोई विरोध प्रदर्शन नहीं हुए, लेकिन मीडिया में वहाँ जो है, माफ कीजिएगा मुझे, जो लोग यहाँ बैठे होंगे वो सारे भैयन लोग पड़े हैं, सारे यूपी बिहार के लोग हैं, एक भी सिंगल जर्नलिस्ट नहीं मिलेगा मीडिया में आपको वहाँ, ट्राइबल कम्युनिटी से, दलित कम्युनिटी से। तो ये खबर बनाई है और रोज ये खबर बना रहे हैं वो, कि और पेश कर रहे हैं कि कैसे आदिवासी मंत्री जो है वो गैर झारखंडियों के खिलाफ। नहीं, ये बात तो आपने सही कही है, लेकिन अनविता जी एक देखिए, ये जो उन्होंने कहा ऐसा तो सिक्किम में भी है, जैसे 18 भाषाएं हैं लेकिन उसमें से 7-8 ही भाषाएं हैं जिनको रिकग्निशन मिला है, जिनमें शिक्षा दी जाती है, जिसको अलग से फंडिंग मिलती है। तो हर प्रदेश में हम देखते हैं कि जितनी भाषाएँ हैं उनमें से कुछ ही भाषाएँ ऐसे हैं वो भी अगर बोलने वालों की संख्या उनमें अधिक है तो उनको कहीं तवज्जो दी जाती है। तो कुछ कहूँ जी, आप इनके बारे में कुछ? या आपने बहुत सही कहा, क्योंकि झारखंड में मेरा काम काफ़ी है रहा है तो मैं झारखंड से काफ़ी अवगत हूँ कि वहाँ समस्याएं क्या हैं। ये सही है कि जो ये कह रहे हैं कि आदिवासियों को कोई भी दर्जा नहीं दिया जाता, बातें हम करते हैं पर आदिवासी लोगों का कहीं भी कोई भी श्रेय नहीं, ना तो समझते हैं ना उनकी भागीदारी हम बनाते हैं ताकि वो कोई पॉलिसी डिसीजंस ले सकें। आप झारखंड के नक्शे को ही देख लीजिए, जो झारखंड का नक्शा आज है वो प्रपोज्ड नक्शा नहीं था। प्रपोज्ड नक्शा झारखंड का, क्योंकि मैं झारखंड के उस आंदोलन से जुड़ी हुई थी उन दिनों जब रामदयाल मुंडा भी थे और बाकी लोग भी थे, कुमार सुरेश सिंह थे, हम लोगों ने जो झारखंड का नक्शा बनाया था उसमें कुछ भाग बिहार का, कुछ भाग बंगाल का, कुछ भाग उड़ीसा का और कुछ भाग मध्य प्रदेश का था। और ये नक्शा इसलिए बना था कि ये जो चारों भाग, चारों प्रदेशों को जोड़ता हुआ नक्शा था वो भाषाओं की दृष्टि से और सांस्कृतिक दृष्टि से एक था, उसमें सिमिलैरिटीज थी, उसमें कल्चरल शेयर्डनेस थी, पर वो नहीं हुआ। आप सबको मालूम है कि झारखंड क्या है, आज साउथ बिहार का एक छोटा सा हिस्सा है। तो इसमें कोई शक नहीं है, जो ये कह रहे हैं वो सही है, पर भाषा वैज्ञानिक की दृष्टि से कहीं मैं आपको ये भी बता दूं कि हमें बड़ा नाज है
कि झारखंड ने हमें बहुत कुछ दिया है, जो असली झारखंड है वो खासतौर से मुंडा भाषाओं ने, ये सारा जो सत्र है वो जोड़ती हुई भाषाओं में जुड़ती हुई भाषाओं पर है, तो उसको मैं मद्देनज़र रखते हुए छोटी सी बात कहना चाहूँगी कि ये चिरकाल से हो रहा है कि हमारी भारतीय भाषाएँ और भाषा भाषी बहुभाषी और मल्टीलिंगुअल रहे हैं, और ये मुनासिब है कि जब मल्टीलिंगुअलिज्म रहेगा तो एक दूसरे से आदान प्रदान रहेगा, एक दूसरे की लैंग्वेजेस के स्ट्रक्चर्स एक दूसरे में जाएंगे। हमारा शोध ये कहता है कि आज भारतीय भाषा, चाहे वो आर्य भाषा हो, चाहे वो द्रविड़ भाषा हो, चाहे वो तिब्बतो बर्मन भाषा हो, इन भाषाओं में जो द्विरुक्त शब्द हैं, जैसे कि मैं लड़के लड़के यहाँ बैठ जाइए, अच्छा अच्छा काम करो, बैठे बैठे थक गया, ये जो शब्दों की जो शब्दों की संरचना है, इसकी देन जो है वो मुंडा है। मुंडा में सबसे पहले इस तरह के स्ट्रक्चर्स पाए गए, और बहुत बाद में जाके संस्कृत में पाणिनि ने के 10 सूत्र हैं इसके बारे में, जिसके वो आमरेड़िता के नाम से जाने जाते हैं, उन 10 सूत्रों में इस तरह के स्ट्रक्चर्स का जिक्र नहीं है। ये बाद में पनपे मुंडा भाषाओं की देन से, जैसे कि आपके खड़िया में बोर बोर माने मांगना है, बोर बोर लेबू बेगर हो जाता है, यो यो माने देखना होता है, यो यो कर ऑन लुकर हो जाता है। तो ये जो विधा है कि एक सिलेबल को, एक अक्षर को दो बार बोलो और उससे एक शब्द बन जाए, ये मुंडा भाषा का है। पर चाहे राजनीतिक सत्ता ना मिली हो, पर आपस में जब हम लोग बात करते हैं, जब एक जन समूह आपस में बात करता है और आपस में जो आदान प्रदान होता है, ऐसे भाषाएँ जुड़ती हैं। ये जो जोड़ना रहा है, ये आज भी हम लोग को नहीं पता। हम लोग अपने व्याकरण में इन संरचनाओं का पूरा खुलासा करते हैं कि कैसे बनी, क्या हुआ, पर ये बहुत कम लोगों को मालूम है कि ये हमें मुंडा की देन, मुंडा से मिला। आपको ये भी जान के आश्चर्य होगा कि ब्रह्मांड की कल्पना भी मुंडा की है। संस्कृत में जो ब्रह्मांड की कल्पना है, ये पूरे ब्रह्म को एक अंडाकार रूप में देखना जो है, ये भी मुंडा की परिकल्पना है जो हम लोगों ने बाद में ली। तो ये जो जुड़ाव है हम लोगों का, और जो एक सहजता से जो जुड़ाव हुआ है, ये जुड़ाव समहाउ किसी तरह से इट हैज़ नॉट बीन रिफ्लेक्टेड इन आर पावर डायनेमिक्स। और ये बहुत बुरी बात है, सो सही कह रहे हैं ये कि इस तरह से हमने उनको पिछाड़ दिया है, पर ये हम लोगों के गुरु रहे हैं, क्योंकि सबसे आदिवासी भाषाएँ हमारी गुरु रही हैं, हमने इनसे बहुत कुछ सीखा है। तो ये भाषाएँ इस तरह और भी वैसे बहुत सार्वभौमिक इकाइयाँ हैं, जिसको हम एरियल यूनिवर्सल्स कहते हैं, सार्वभौमिक इकाइयाँ हैं जो कि सारी भाषाओं में मिलती हैं, वो एक दूसरे के आदान प्रदान से ही जन्मी हैं। द्रविड़ भाषाओं ने बहुत कुछ आर्य भाषाओं को दिया, मुंडा भाषाओं को दिया, तिब्बतो बर्मन भाषाओं ने बाकी भाषाओं को दिया। तो सुनिधि बाबू ने 1937 में उन्होंने जो किरात जनक कृति लिखा है, उसमें ये भी कहा कि किरांति भाषाएं जो हैं, तिब्बतो बर्मन लैंग्वेजेस जो हैं, उनसे भी कितनी सारी चीज़ें हमारी आर्य भाषा में आई हैं। तो ये तो एक आदान प्रदान का सिलसिला पुराना सा चलता ही रहा, लेकिन उसको हमने रिकग्निशन नहीं दिया। एक बात मैं यह कहना चाहूँगा, क्योंकि मैंने भाषा शास्त्र और उसके विज्ञान के पक्ष में बात नहीं की, उस पर नहीं बोलूँगा, क्योंकि ये सेशन का टॉपिक नहीं है। जी जी, मैं सिर्फ वो आदान प्रदान के संदर्भ में एक बात बोलना चाहता हूँ कि ये बहुत बोलते हैं कि आदान प्रदान होता है, एक्सचेंज होता है, हम एक दूसरे से लेते हैं, नहीं होता है। सुषमा चार भाषाएँ जानती हैं, यहाँ जो बैठे लोग हैं कितनी भाषाएँ जानते हैं? हर आदिवासी मल्टीलिंगुअल है, हर आदिवासी अपनी मातृभाषा जानता है, क्षेत्र की संपर्क भाषा जानता है, स्टेट का लैंग्वेज जानता है, और अगर वो स्कूल कॉलेज पहुंच गया तो फिर वो अंग्रेजी और फ्रेंच भी जानता है, मिनिमम चार भाषाएं जानता है। एक भारतीय नागरिक जो अपने को सभ्य कहता है वो कितनी भाषाएं जानता है? नंबर दो, बॉर्डर इलाके में लिंग्विस्टिक बोलते हैं, माफ कीजिएगा मैं लिंग्विस्टिक नहीं हूँ, हाँ लिंग्विस्टिक लोग बोलते हैं, एकेडमिशियंस लोग बोलते हैं कि एक्सचेंज होता है, मैंने किसी बॉर्डर पे एक्सचेंज नहीं देखा। थोपते हैं, बंगाली संताली नहीं जानते हैं बॉर्डर पर संताली बंगाली जरूर जानते हैं। उड़ीसा के बॉर्डर पे वो लोग ओड़िया जानते हैं, पर ओड़िया लोग वो नहीं बोलते। बिहार के बॉर्डर पे हमारे उरान लोग हैं, इक्वल पावर रिलेशनशिप है। तो ये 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 जो बोलना है, बहुत चालाकी से देखिएगा कि भाषा शास्त्र में, एकेडमिक क्षेत्र में, डिस्कोर्स के लेवल में लोग कहते हैं एक्सचेंज होता है, नहीं होता है, एक तरफा है, एक तरफा खूंटा ठोकते हैं और फिर कहते हैं कि एक्सचेंज होता है, एक्सचेंज नहीं होता है, ये सीधे सीधे हमला होता है। आलोक आप कुछ कहना चाहेंगे? आपको भी कुछ कहना था इसके बाद?
हम मतलब समझने की कोशिश का मतलब ये नहीं है जो आप समझ रहे हैं. एक्सचेंज का मतलब बहुत बहुत ही ज़्यादा गहन है. जब कई भाषाएं एक साथ बोली जाती हैं, जैसे ये तो हम लोग लिख चुके हैं इसके बारे में कि आदिवासी पुरुष या नारी की जो बहुभाषिता का स्केल है वो कहीं ज़्यादा ऊँचा है बाकी हिंदुस्तानियों से. ये तो मानी हुई बात है. एक्सचेंज का मतलब ये नहीं है. एक्सचेंज का मतलब ये है कि जब भाषाएं एक सामूहिक रूप से बहुभाषी समाज में बोली जाती हैं तो एक दूसरे की भाषाओं की जो संरचना होती है जी, वो एक दूसरे में आ जाती है. अब जैसे अंग्रेजी के बोलने से हम लोगों का वाक्य विन्यास बहुत बदल गया है. या अब जो लोग अंग्रेजी नहीं जानते उनका भी तो एक्सचेंज से मतलब ये नहीं है कि हमने आपसे एक शब्द ले लिया, आपने हमसे एक शब्द ले लिया. वो तो बहुत सतही और बहुत ही सुपरफिशियल रहा. एक्सचेंज का मतलब है जब थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स व्हेन द लैंग्वेज आर स्पोकन इन अ मल्टीलिंगुअल एनवायरनमेंट देन दे बोरो ईच अदर्स स्ट्रक्चर्स. और वो जो स्ट्रक्चर है वही बहुत गहन चीज़ है. क्यों हम लोगों की ग्रामर एक सी है डिस्पाइट द फैक्ट दैट लैंग्वेजेस आर सो डिफरेंट. हम एक कोर ग्रामर की बात आज कर सकते हैं क्योंकि सारी भाषाओं का व्याकरण एक कैसा हो गया. ये कैसे हो गया? चंबा हो गया क्या? नहीं, वैयक्तिक स्तर पर उन्होंने जो कहा है वैयक्तिक स्तर पर कि हो भाषी जो है वो ओडिया सीख लेता है, उनको सीखना पड़ता है क्योंकि मार्केट फोर्सेज ऐसी हैं, उनको वो बोलना ही है. नहीं बोलेंगे तो उनको नौकरी नहीं मिलेगी, उनको रिकग्निशन नहीं मिलेगा. लेकिन जो ओडिया है उनको कोई ऐसी ज़रूरी नहीं है उनके लिए कि वो हो सीख लें. तो ये ज़रूरत महसूस ही नहीं करते हैं. तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ है. हम ये कहना चाहते हैं, शायद पहले भी कह रहे थे कि भाषा या संस्कृति के स्तर पर हम प्रोसेसेस को ऑब्जर्व कर सकते हैं. हम देख सकते हैं कि ऐसा हो रहा है. अगर आप कह रहे हैं कि एक तरफा प्रभाव हो रहा है या कोई चीज़ घट रही है कोई चीज़ बढ़ रही है, ये चीज़ें देख सकते हैं, हम ऑब्जर्व कर सकते हैं उस स्तर पे, भाषा के स्तर पे. जो सवाल हम उठाना चाह रहे थे जो कि इस सत्र से ताल्लुक रखता है वो ये कि क्या ये जो स्तर है भाषा और संस्कृति का, इस पर हम इंटरवीन भी कर सकते हैं या नहीं? या नहीं छोड़ दें उनको? मतलब ये देखिए सवाल जो मर रहे हैं मरने दे. सवाल ये है, नहीं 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 एक मिनट, अगर देखिए सीरियस बात है कि अगर वास्तव में ये जो प्रभाव हैं इनको हम कुप्रभाव मानते हैं और हम ये भी मानते हैं कि ये कुप्रभाव जैसा कि आप कह रहे थे बहुत गहरे इकोनॉमिक कारणों से हैं और वास्तव में हम कुप्रभाव मानते हैं तो उन कारणों की बात कीजिए. लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि तुमसे हमने तीन शब्द लिए तो लो हमसे ले लो तुम, ये नहीं होने वाला. ये बेकार की बात, चलने वाला नहीं है. ये कल्चर के लेवल पे इंटरवेंशन इस तरह से मेरी नजर में संभव नहीं है. और मैं सुनना चाहूंगा अगर कोई कहे कि है तो बताइए कैसे. अब मैं चाहूंगा कि अगर मैं एक मिनट बाद में थोड़ी सी करना चाहता हूँ. देखिए इसमें मुख्य जो है कि हम भाषा के पक्ष पे, संस्कृति के पक्ष पे, कॉस्ट्यूम और दूसरी चीजों पर बात करें. असली चीज आदिवासियों का वर्ल्ड व्यू क्या है, उनका एस्थेटिक्स क्या है, उनका जीवन दर्शन क्या है. आप क्यों उनकी भाषा को इग्नोर करते हैं? आपका स्ट्रक्चर एक है, हमने कुछ लिया ऐसी चीज़ें, लेकिन आप उनकी फिलॉसफी की बात नहीं करेंगे, कभी नहीं करेंगे. क्योंकि दरअसल वहीं पे आपको चैलेंज है, वहीं पे आपको चैलेंज है. वो कहते हैं कि सब कुछ समष्टि का है, आप कहते हो नहीं हमारा है, मेरा है, हमारा नहीं, प्राइवेट प्रॉपर्टी. हाँ, तो ये एक बहुत बड़ा फर्क है. जैसे मैं सिर्फ एक उदाहरण दूंगा कि दुनिया के सारे प्रोग्रेसिव थॉट, जिसको भी आप जिस इज्म का भी जिक्र कर लें, वो अंततः ये मानता है कि इंसान सर्वोपरि, सवार ऊपरे मानुष सत्ता तार ऊपरे क्यों नहीं, सबसे श्रेष्ठ मनुष्य है, उसके अलावा कोई नहीं. आदिवासी इसको खारिज करता है. आदिवासी करता है सबसे ऊपर समष्टि है और इंसान उसी तरीके से इस समष्टि में है जैसे कोई एक मामूली कीड़ा, वो कोई महान वाहन नहीं है. बिल्कुल. अगर आप बेसिकली हमारे यहाँ ट्राइबल्स पे सारा जो डिस्कोर्स चलता है, आदिवासी पे जो भी विमर्श चलते हैं, वो मुख्यतः अर्थ को केंद्र में रख के चलते हैं कि मार्केट फोर्स, ग्लोबलाइजेशन, मल्टीनेशनल, ये वो. कल्चर को सेंटर में रख के आप बात नहीं. नहीं, ये बात सच नहीं है भाई. मैं अपनी बात कह रहा हूँ. हो सकता है बहुत सारे लोग सहमत नहीं होंगे उससे, लेकिन हमारा मानना है. क्या हम आदिवासियों का जो वर्ल्ड व्यू है जिसकी आपने बात की, वो भी देखिए नॉर्थ
ईस्ट में बहुत अलग है, झारखंड में बहुत अलग है, साउथ के जो मुलु कुरुम्बाज हैं और जो बाकी जो ट्राइबल्स हैं उनका डिफरेंट है, और अंडमानी में तो एकदम ही अलग है। तो आप एक दृष्टि से सारे आदिवासियों नहीं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने ग्रेटर पुरखा झारखंड के अनुभव पर बोल रहा हूँ। तो है ना, क्या हम इस समय दो चार सवाल ले सकते हैं, अगर जो हमारे श्रोता हैं वो कुछ पूछना अगर चाहें इस सत्र को समाप्त करने से पहले, क्योंकि बहुत सारे तर्क, बहुत सारी बातें और बहुत सारे कंट्रोवर्शियल चीज़ें हमने कही है, और वी हैवंट रियली एग्रीड ऑन मेनी पॉइंट्स, बट इट्स गुड दैट वी हैवंट। एंड व्हेनेवर वी आर टॉकिंग अबाउट कल्चर, वी फाइंड दैट दिस इज अ काइंड ऑफ डाइकोटोमी बिटवीन कल्चर एंड नेचर विच इज इमर्जिंग फ्रॉम आवर डिस्कशन। वॉट इज नेचुरल एंड वॉट इज कल्चरल? इज द कल्चरल going to really modify the natural? Because this has been something on which even Rabindranath Tagore has written so much, Prakriti or Sanskriti. So there has been very interesting points which have emerged from this session, but I'm sure there are a few questions which you would like to ask. Yes. Can you pick up the mic, please? I think to use the excess of power or to use the excess of money to analyze all interactions between languages is a very partial view. It is not true when I go to the market that I have the money power, I would not like to learn the language of the person who is selling it. It is not true there is a servant in my house, I am all powerful giving him money, but I would not be influenced by the language that he possesses because I want to communicate with him. It is really a very superficial view that all wrong things are to be analyzed in terms of power. Therefore, the kind of conclusion some of our panelists reach that ask the question how we can demolish this unequal power sharing, that is not the answer. Things are much deeper. And despite all the wrongs you can do through power and money, there remains an interaction, and that interaction is enduring, much more enduring. Think of the marketplace. Take a model of the world as a marketplace, and you realize that there are motivations on both sides for people to learn each other's language and be influenced. The dominant language is not the only language that influences the language that is dominated. Okay, let's have a very brief reply. Brief reply, Satish. As a matter of fact, among the many things I said at high speed, one was that actually the dynamic between power and language is elusive. In fact, it does not flow one way. That language, I said specifically, eludes power. Language escapes power. And that, in fact, one of the traditional means that political groups have used is language, because language can't be suppressed in the way that assembly can be suppressed. Physically, people can be stopped, but language cannot be stopped. So please understand, I'm not making a simple equation between power and language. However, the very simple fact which my friend here also observed, that less powerful groups are always more multilingual than more powerful groups. All right? It's very simple. Americans barely know one language. But is that true of Europe? It's true of Europe, Scandinavia. All of Scandinavia, all right, is multilingual in a way that England is not. Okay. So now, this is a phenomenon. How do you begin to think about that phenomenon? One way of thinking about that phenomenon is that the less powerful need to learn the language of the powerful more than the powerful need to learn the language of the less powerful. You know, I don't see that is controversial. Any other question, please? Namaskar. मैं अभी ज्वाइन किया है आपकी डिस्कशन को. वो मैडम की बात को मैं जो है रेफरेंस करते हुए कि एक भाषा है हिंदी या सिंधी. वो हिंदी अगर यूपी में बोली जाती है उसका जो है यूपी का प्रभाव उस पर पड़ता है. राजस्थान में बोली जाती है तो राजस्थान का प्रभाव पड़ता है. बम्बई में बोली जाती है तो बम्बई में प्रभाव पड़ता है. इस तरह से सिंधी जो है अगर हिंदुस्तान में बोली जाती है तो उसमें हिंदी नाइज सिंधी है.
पाकिस्तान में बोली जाती है तो वो उर्दू नाई सिंधी है, ऐसे किसी भी भाषा है, तो इसमें क्या है कि ये भाषा की अपनी व्यापकता है या कमजोरी है? मेरे ख्याल में तो ये भाषा की व्यापकता है जो अडॉप्टेबिलिटी है, जो भाषा को और जो है रिच बनाती है। नहीं, इसको तो हम कमजोरी नहीं मान रहे हैं। हाँ, हम रादर मानते यही हैं कि हिंदी में जितनी बढ़ोतरी हुई, हिंदी साहित्य में जितना कंट्रीब्यूशन हुआ, उसका एक बड़ा जरिया, एक बड़ा सोर्स ये है कि इतनी सारी उपभाषाएं जो हिंदी की हैं, जो जिनको हम बोलियां बोलते हैं, उनका कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा रहा है। बड़ा है। और उस तरह से मेरे ख्याल में अलग-अलग मेरे ख्याल में यही एक्सचेंजेस हैं जी, जिसकी बात मैडम कर रही हैं। एक्सचेंजेस ऐसे ही होते हैं, क्यों भाषा इससे रिच होती है दूसरी भाषा के साथ मिल के। जी, अगर कोई उर्दू नाई सिंधी बोलता है या बम्बईया भाषा बोलता है, जो चलना मांगता, इधर मांगता, क्या मांगता, तो मेरे ख्याल में ये भाषा का जो है ये कोई हनन नहीं है। आप बहुत अच्छी बात कह रहे हैं, इसके बारे में हम लिख भी चुके हैं, ये भाषा का बड़प्पन है। हाँ, ये भाषा का बड़प्पन है, अडॉप्टेबिलिटी। जो इस समन्वय के सत्र के लिए बहुत सटीक बात आपने कही है, हिंदी एक जोड़ती हुई भाषा है जिसने देश को जोड़ा है। अगर आप उत्तर पूर्वी देश प्रदेशों में जाएँ तो हिंदी वहाँ इतनी पनप रही है जो कि मानक हिंदी से बहुत दूर है। तो निशी में हिंदी में वो जब बहुवचन बनाते हैं तो लोग बताते, किताब लोग, जूता लोग, मतलब किताबें, जूते, इस तरह, क्योंकि वो लोग का प्रयोग करते हैं। इसी तरह से अरुणाचल की हिंदी अलग है, शिलोंग की हिंदी अलग है, और यही नहीं, अगर हम 10 ये प्रदेश आप देखें जिसको हिंदी बेल्ट कहते हैं, तो बिहार की हिंदी कुमाऊँ की हिंदी से फ़र्क है। तो ये तो हिंदी का बड़प्पन है कि वो हर तरह की उनको समावेश कर लेती है, और इसलिए, एक बड़े व्यापक रूप से फैल रही है जो कि भाषाओं को जोड़ रही है। मैंने इसलिए कहा कि वो जनाब कह रहे थे कि कोई एक्सचेंजेस नहीं होता, मैंने कहा इट इज एक्सचेंजेस, इट इज एक्सचेंजेस। आप कीजिएगा, जो हिंदी का बड़प्पन है वो उसके अंदर की बात, हिंदी के अंदर की बात आप इन्होंने कहा, वो कह रहे हैं दूसरी भाषाओं में, दो अलग भाषाओं के। नहीं नहीं, मैं तो हिंदी के बड़प्पन को पॉलिटिक्स मानता हूँ, आप पॉलिटिक्स, उसकी पॉलिटिक्स समझिए। खैर, पीछे से एक सवाल आता है, शेक्सपियर इसलिए पूरी दुनिया में जाने गए कि क्योंकि हमारे राजा कॉलोनियल लोग ले गए सब जगह, अगर फ्रेंच हमारे यहाँ होते तो हम शेक्सपियर को नहीं जान रहे होते। एक सवाल मैं सोच रहा हूँ कि ये टेक्नोलॉजी ने कुछ खास किया है इतिहास में भाषाओं के साथ जी। कुछ भाषाएं जो मुद्रित हो पाए, जिन्होंने प्रिंट कल्चर को अपनाया, प्रिंट टेक्नोलॉजी को अपनाया, वो एक ख़ास मुकाम पे एक ऐतिहासिक दौर में पहुंची। आज वो इक्वेशन थोड़ा बदल सा गया है, ऐसी जबानें भी जो कि मौखिक ही रहीं, ताज़िंदगी आप कह सकते हैं, जो कि ज़्यादातर जबानें थीं मौखिक ही रहीं, उनके लिए जो चुकी नई जो संस्कृति है यूट्यूब की या मोबाइल की या ये सब चीज़ें इंटरनेट के ज़रिए, तो क्या वो मौखिक डिजिटल के रूप में बेहतर सर्वाइवल के चांसेस उनके नहीं हैं अब से पहले जितना भी इतिहास रहा? और कम से कम प्रिंट चूंकि एक्सपेंसिव मीडियम था, हर कोई अपनी भाषा को प्रिंट के ज़रिए ज़िंदा नहीं रख सकता था। है? जी, ये बात तो आपने बिल्कुल सही बात कही है, और यह भी कि जो टेक्नोलॉजी में खासतौर से the kind of development that has taken place in the Unicode consortium. There was a time when printing in Lepcha, in the script which Lepcha people use, was very difficult. But if you look at the current scenario, many of the Indian scripts, beyond the 14 scripts which we commonly use in the market for bigger languages, for the other languages, there are another 11 scripts which are used by other people. So those have also now been joined with the Unicode thing, and inter-translatability, transliterability is also increasing. So, इसलिए बहुत सारा कुछ है जो कि there is a sign of progress. But the question is, there is still a lot of languages, because if you look at the total scenario, the kind of scenario is about 3,500 speech varieties we have in census documentation. So that is the problem. Yeah, madam, the last question. The beginning. Namaskar, sir. सर, भारत का हर राज्य बहुभाषी है, तो भारत भी अपने आप में बहुभाषी है, लेकिन सर हम लोगों के लिए या किसी के भी लिए इतना तो संभव नहीं है कि हर भाषा सीख पाए। तो बोलने में तो सर प्रभाव आ ही जाता है, प्रांतीय है चाहे उसका सीमांत सीमावर्ती है जो भी है, लेकिन सर लेखन के लिए तो हमें कोई एक भाषा को करना ही पड़ेगा सर, लेखन की बहुत बड़ी व्यवस्था। देखिए, इसका एक जवाब तो मैं ये दूंगा कि बहुत सारे भारत में शुरू से ही बहुत सारे ऐसे लेखक हुए हैं
जो कि एक भाषा में नहीं लिखे, उन्होंने कई भाषाओं में लिखे। आप चाहे विद्यापति को ले लीजिए, उन्होंने अवध में भी लिखा, संस्कृत में भी लिखा, मैथिली में भी लिखा। आप रविन्द्रनाथ टैगोर को ले लीजिए, उन्होंने कई भाषाओं में लिखा। बहुत सारे लोग हैं, प्रेमचंद को ले लीजिए, तो ये तो एक नहीं है, बहुत सारे ऐसे लेखक हमारे बीच में आए हैं जो कि बहुत भाषाओं में लिखा। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हम बहुत भाषाओं में लिखें, सवाल ये है कि क्या हम एक दूसरे को जानने का प्रयास कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, ये सवाल है। और जो आपने बात कही है वो बात सही है, पीपल ऑफ इंडिया रिपोर्ट में कुमार सुरेश सिंह ने जो 325 भाषाओं के बारे में हमको बताया, उसमें से देखा गया कि 199 भाषा ऐसी हैं जो कि एक ही प्रदेश में बोली जाती है, लेकिन बाकी भाषाएं हैं जो कोई 11 प्रदेश में बोली जाती है, कोई 7 में बोली, कोई 9 में बोली जाती है। तो जाहिर है कि इसमें अलग अलग बहुत फ़र्क आ ही जाएगा और दूसरी भाषाओं से इंटरेक्शन में इनमें बहुत सारा परिवर्तन आ ही जाएगा। एनी वे, लेट मी थैंक ऑल द पैनलिस्ट एंड ऑल्सो ऑल ऑफ यू हु हैव बीन रियली हियर पेशेंटली लिसनिंग टू अस, and I'm sure this discussion can go on, perhaps it can go on over lunch, and I'm sure there are other sessions where there will be reflections on what we have said here today, the issues that we have flagged here today. Thank you very much, Samanvay, for giving us this.